हे गाइस, कैसे हो आप सब। होप करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है प्रीति ऑल इन वन चैनल पर। सर्दियों में होने वाली बीमारियों से बचने के लिए असरदार घरेलू उपाय समय निकालकर ज़रूर पढ़ें। बदलते मौसम में सर्दी, खांसी, जुकाम से छुटकारा पाने के लिए अपनाएं यह घरेलू उपाय। कम समय में मिलेगा बहुत आराम। सर्दियां आते ही अक्सर कई लोगों को सर्दी, जुकाम, खांसी और एलर्जी जैसी दिक्कतें घेर लेती हैं। ठंडी हवा, बढ़ती नमी और वातावरण में मौजूद धुआं हमारे फेफड़ों और गले पर असर डालते हैं। ऐसे मौसम में एडजस्ट होने में शरीर को थोड़ा वक्त लगता है और इसी दौरान इम्यून सिस्टम थोड़ा कमज़ोर पड़ जाता है। सबसे पहले नाक, गला और फेफड़े प्रभावित होते हैं, इसलिए सर्दी, जुकाम और खांसी आम हो जाती है। आयुर्वेद में कहा गया है कि रोकथाम ही सबसे बड़ा इलाज है, यानी बीमारी होने से पहले अगर हम कुछ छोटे छोटे उपाय अपनाएं तो दवाओं की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऐसे में आइए जानते हैं कुछ आसान और असरदार आयुर्वेदिक उपाय जो आपकी इम्यूनिटी को मजबूत बनाकर शरीर को सर्दी, जुकाम और खांसी से बचा सकते हैं। सर्दी, जुकाम और खांसी का घरेलू इलाज। नंबर 1, तुलसी का काढ़ा। सबसे पहली बात, तुलसी की काढ़े की ही करते हैं। तुलसी को आयुर्वेद में महाऔषधि कहा गया है क्योंकि यह शरीर की कई परेशानियों को दूर करती है। तुलसी, अदरक, काली मिर्च और थोड़ा शहद मिलाकर बनाया गया काढ़ा रोज सुबह या रात में पीने से सर्दी, जुकाम दूर रहता है और गला साफ रहता है। नंबर 2, अदरक और शहद का मिश्रण। अदरक और शहद का मिश्रण है। अदरक में मौजूद बैक्टीरियल गुण और शहद की गर्म तासीर गले की खराश और खांसी को तुरंत आराम देती है। बस 1 चम्मच अदरक का रस और आधा चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार लें। दोस्तों, जिन्होंने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। नंबर 3, हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध तो लगभग हर घर में अपनाया जाता है। हल्दी में मौजूद करक्यूमिन तत्व इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है और शरीर को अंदर से गर्म रखता है। सोने से पहले गुनगुने दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पीने से नींद भी अच्छी आती है और खांसी, जुकाम से भी राहत मिलती है। नंबर 4 की बात करते हैं। नमक के पानी से गरारे करें। सर्दी, जुकाम होने की वजह से अक्सर गले में खराश की समस्या भी होती है। इसके कारण खाना पीना तो दूर, बोलना तक मुश्किल हो जाता है। ऐसे में नमक के पानी से गरारे करना काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकता है। इससे गले की परेशानी दूर होती है और सूजन भी कम करने में मदद मिलती है। कुछ अध्ययनों से पता चला है कि नमक के पानी के गरारे करने से गले की खराश दूर होती है और बलगम को साफ करने में भी मदद मिल सकती है। नेक्स्ट नंबर 5, नींबू पानी। सर्दियों में लोग अक्सर ठंड लगने के डर से नींबू से परहेज करते हैं, लेकिन थोड़ी मात्रा में गुनगुने पानी में नींबू और शहद मिलाकर पीने से शरीर को विटामिन सी मिलता है जो इम्यूनिटी को बढ़ाता है और एलर्जी से भी बचाता है। नेक्स्ट है नंबर 6, भाप लेना। ये नाक बंद होने, गले में खराश और कफ निकालने में बहुत मदद करता है। पानी में थोड़ी अजवाइन या विक्स डालकर भाप ले। इससे सांस की तकलीफ में तुरंत राहत मिल सकती है। नेक्स्ट है नंबर 7, दालचीनी का पानी खांसी करे कम।
खांसी और गले में होने वाली खराश की परेशानी को कम करने के लिए आप दालचीनी के पानी का सेवन कर सकते हैं। आप खांसी की दिक्कतों को दूर करने के लिए दालचीनी का पानी भी पी सकते हैं। इसके अलावा दालचीनी के कुछ टुकड़ों को अपने मुंह में डालकर रखें। इससे भी काफ़ी हद तक खांसी की समस्याओं से आराम पा सकते हैं। तो नेक्स्ट हमारी टिप है नंबर 8, पिए अदरक की चाय। कुछ लोगों को एलर्जी और इन्फेक्शन की वजह से लंबे समय तक खांसी की परेशानी होती है। इस परेशानी से राहत पाने के लिए आप अदरक की चाय पी सकते हैं। अदरक में एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं, जो गले में होने वाली सूजन और एलर्जी को कम करके आपको खांसी से आराम दिला सकते हैं। तो नंबर 9 की बात करते हैं, खांसी से राहत दिलाए। तुलसी का काढ़ा। खांसी की समस्याओं को दूर करने के लिए आप तुलसी का काढ़ा पी सकते हैं। तुलसी में कई ऐसे आयुर्वेदिक औषधि गुण होते हैं जो खांसी की दिक्कतों से राहत दिला सकते हैं। इसका सेवन करने के लिए 1 कप पानी लें और इसमें 4 से 5 तुलसी के पत्ते डालकर इसे अच्छे से उबालें। अब इसमें थोड़ा काला नमक डालकर चाय की तरह पिए। इससे खांसी की दिक्कतों से आराम मिल सकता है। नेक्स्ट हमारी टिप है नंबर 10, मसालों का प्रयोग करें। काली मिर्च, जीरा, दालचीनी और लहसुन जैसे मसालों का इस्तेमाल करें जो बलगम को ढीला करने में मदद करते हैं। नंबर 11, गरम कपड़े पहने। शरीर को गर्म रखने के लिए आप गरम कपड़े और सिर, गले व हाथों को ढककर रखें। हमारी लास्ट टिप है नंबर 12, मालिश करें। बच्चों के लिए सरसों के तेल में लहसुन, लौंग और अजवाइन डालकर हल्का गरम करें और फिर छाती, गले और पीठ पर मालिश कर सकते हैं। मालिश करने से पहले तेल को हल्का सा गुनगुना कर लें। यह नुस्खा 2 साल से बड़े बच्चों के लिए है। बचाव के लिए सावधानियां: साफ सफाई का ध्यान रखें, बार बार हाथ धोएं और छींकते या खांसते समय मुंह और नाक को टिश्यू पेपर या कॉटन के कपड़े से ढकें। दूसरों से दूरी बनाए रखें। सर्दी खांसी होने पर दूसरों के साथ निकट संपर्क से बचें। अगर आप इन सभी बातों का ध्यान रखते हैं तो आप पूरी सर्दी इन छोटी छोटी बीमारियों से आसानी से बच सकते हैं। अगर आप घरेलू उपायों को आजमाते हैं तो आप डॉक्टरों की दवाई से भी बच सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ आप सबको यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। बाय बाय।